नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है विशाल सर कंप्यूटर यूट्यूब चैनल पर। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं वर्डपैड किसे कहते हैं, वर्डपैड में मेनू कितने होते हैं, वर्डपैड में रिबन क्या होता है, वर्डपैड में रूलर किसे कहते हैं, वर्डपैड में जूम साइज मिनिमम कितना होता है, मैक्सिमम साइज कितना होता है, और वर्डपैड में टाइटल क्या होता है, और वर्डपैड में फाइल क्या होता है। आज आपको फुल वीडियो में प्रोवाइड करने जा रहा हूं वर्डपैड का। पिछले वीडियो में हमने बात किया था नोटपैड किसे कहते हैं। तो नोटपैड क्या था गाइस, नोटपैड एक साधारण टेक्स्ट एडिटर था जिसमें हम सिंपल डॉक्यूमेंट क्रिएट करते थे। लेकिन वर्डपैड क्या है, नोटपैड की तुलना में बहुत डिफरेंट है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आप क्या बनाएंगे, वर्डपैड एक साधारण वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है जिसमें आप रिज्यूम क्रिएट कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं, बायोडेटा क्रिएट कर सकते हैं और आप क्वेश्चन भी तैयार कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं वर्डपैड को ओपन कैसे करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपके सामने वर्डपैड ओपन है, इसको हम क्लोज करते हैं। क्लोज करने के लिए आप क्या करते हैं, Alt F4 कर सकते हैं, या तो Alt स्पेस C कर सकते हैं, या तो माउस की लेफ्ट बटन से यहाँ से आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर कह रहा है डू यू वांट टू सेव चेंज टू डॉक्यूमेंट, क्या आप सेव करना चाहते हैं, नो डोंट सेव। तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो ओपन कैसे करते हैं, चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटे छोटे आइकन्स को हम क्या बोलते हैं, छोटे छोटे एप्लीकेशन को हम क्या बोलते हैं। तो यहाँ पर इसको सभी को मिला के क्या बोलते हैं, आइकन्स बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए वर्डपैड है, इस पर आप एक बार क्लिक करेंगे सिलेक्ट होता है, डबल क्लिक करेंगे तो ओपन हो जाएगा। यहाँ से पहला तरीका है। दूसरा तरीका क्या है, यहाँ पे स्टार्ट बटन है, विंडो बटन आप बोल सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके आगे आप कहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे विंडो एक्सेसरीज यहाँ पर लिखा है। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो इसके अंदर आ जाएंगे तो यहाँ पर देखिए फ्री एप्लीकेशन यहाँ पर है। यहाँ पर आप क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या यहाँ पर आप डेस्कटॉप पर ड्रैग कर सकते हैं, यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। ऑलराइट, इसके अलावा आप विंडो आर करेंगे। विंडो आर करने के बाद क्या होता है, रन कमांड ओपन होता है। यहाँ से आप राइट लिख के ओपन कर सकते हैं, या तो वर्डपैड लिख के ओपन कर सकते हैं। ओके, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं मैं लिखा हूँ। यहाँ पर विंडो प्रेस करने पर भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं वर्डपैड। ये देखिए वर्डपैड लिखने पर ऑप्शन आ गया, यहाँ पर आप इंटर कर देंगे तो ये आपके सामने ओपन हो गया। ओपन तो हो गया। चलिए शुरू से आप लोग को बताते हैं यहाँ से A to Z। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे जो ऊपर वाली पट्टी है, यहाँ पर हम इसको बोलते हैं टाइटल बार। टाइटल बार पे सबसे पहले यहाँ पर देखिए दिया गया है क्लोज ऑप्शन। क्लोज आप कैसे कर सकते हैं, माउस की लेफ्ट बटन से यहाँ पर आप कर सकते हैं क्लोज। इसके अलावा कीबोर्ड से अगर करना चाहते हैं Alt F4 करेंगे। इसके अलावा आप क्या करेंगे, Alt स्पेस करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके सामने ऑप्शन आ गया, C प्रेस कर देंगे क्लोज हो जाएगा। Alt स्पेस C, या तो आप Alt F4 या तो माउस की लेफ्ट बटन से आप यहाँ क्लोज कर सकते हैं। ओके, तो माउस से भी सीखिए और कीबोर्ड से भी सीखिए। तो आपको बनना है स्मार्ट, तो देखते रहिए विशाल सर कंप्यूटर यूट्यूब चैनल। तो आगे देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर ऑप्शन क्या है, रिस्टोर डाउन। यहाँ पर आपके सामने देखिए दिख रहा है। रिस्टोर डाउन का मतलब क्या था, जो आपके सामने वर्डपैड ओपन है फुल स्क्रीन, ये क्या हो जाएगा, हाफ स्क्रीन हो जाता है। ये क्या है, मैक्सिमाइज। मैक्सिमाइज मीन्स आप इसको फुल स्क्रीन कर सकते हैं। अगर आप कीबोर्ड से करना चाहते हैं Alt स्पेस करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं रिस्टोर मीन्स हाफ स्क्रीन। Alt स्पेस यहाँ पर क्या करेंगे, X, यहाँ पर अंडरलाइन है देख सकते हैं X, तो यहाँ पर X करेंगे फुल स्क्रीन होगा। Alt स्पेस R हाफ स्क्रीन, Alt स्पेस X फुल स्क्रीन। Alt स्पेस C करेंगे क्लोज हो जाएगा, या तो Alt F4 कर देंगे तब भी क्लोज हो जाएगा। तो आपको पता चल गया क्लोज, रिस्टोर डाउन, मैक्सिमाइज, यहाँ पर है मिनिमाइज। मिनिमाइज की शॉर्टकट की क्या है गाइस, Alt स्पेस यहाँ पर क्या करेंगे, N करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने टास्क बार पर देखिए आ जाता है जो आपका एप्लीकेशन रहेगा। तो यहाँ से ओपन कैसे करते हैं, आपके सामने दो ऑप्शन है। विंडो आप क्या करेंगे, काउंट करेंगे 1 2 3, ऐसे ओपन कर सकते हैं, या तो Alt आप टैप कर सकते हैं। देखिए Alt के साथ आप यहाँ पर टैप करेंगे तो यहाँ पर ओपन कर सकते हैं, Alt टैप। तो यहाँ पर आपने देखा क्लोज करना, रिस्टोर डाउन कैसे होता है, अब मैक्सिमाइज कैसे होता है, मिनिमाइज कैसे होता है। चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट वर्डपैड, यहाँ पर आप डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट वर्डपैड क्या है, टाइटल बार है, जहां पर आप कुछ लिखेंगे तो यहाँ पर आप
नाम दे सकते हैं कंट्रोल एस के माध्यम से। चलिए मैं दे देता हूँ। कंट्रोल एस करेंगे तो कंट्रोल एस से क्या होता है, सेव होता है। तो यहाँ पर देख लीजिए फाइल नेम, इसका एक्सटेंशन नेम क्या होता है, RTF, जिसका मतलब होता है रिच टेक्स्ट फॉर्मेट, यहाँ पर लिखा है। तो हम यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, तो यहाँ पर हमने अपना नाम लिख दिया, देखिए विशाल सर, यहाँ पर पहले से लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं VS कर देते हैं, विशाल सर, ठीक है। अब लोकेशन हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, कहाँ पर सेव करना चाहते हैं, देखिए डेस्कटॉप पर सिलेक्ट किया, यहाँ पर हम सेव कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए टाइटल बार पे VS वर्डपैड दिखा रहा है, ठीक। टाइटल बार को आप कंट्रोल एस के माध्यम से यहाँ पर सेव कर सकते हैं। इसके आगे यहाँ पर देखिए, यहाँ से लकीर है सीधे, यहाँ पर भी लकीर है। तो इसको क्या बोलते हैं, कस्टमाइज क्विक एक्सेस टूल बार। क्विक मतलब होता है जल्दी से। अगर आप कुछ लिखे यहाँ पर, ठीक है, जैसे हमने लिख दिया यहाँ पर कंप्यूटर, तो आप क्या सीख रहे हैं, कंप्यूटर। अब यहाँ पर आप कुछ लिखे हैं तो इसको क्या करना है, जल्दी से डिलीट करना है या अंडू करना है। तो कंट्रोल जेड कर देंगे, तो ये कहाँ से करेंगे, तो यहाँ पर देखिए दिखा रहा है कंट्रोल जेड अंडू, कंट्रोल वाई रीडू। तो यहाँ से आप जल्दी से उसको अंडू कर सकते हैं, रीडू कर सकते हैं। अगर आप सेव करना चाहते हैं, यहाँ से आप क्लिक करके सेव कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं यहाँ पर कम ऑप्शन है या ज़्यादा ऑप्शन है, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं या तो अनऐड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं न्यू, ओपन, सेव, जो कि मैं नोटपैड में आप लोग को बता दिया था। कंट्रोल एन से न्यू पेज, कंट्रोल ओ से ओपन, कंट्रोल एस से सेव। यहाँ पर सेंड इन ईमेल, ईमेल का फुल फॉर्म इलेक्ट्रॉनिक मेल, जो कि 1971 में पहली बार भेजा गया था रेड टॉमलिंसन के माध्यम से। क्विक प्रिंट यहाँ पर है, क्विक मतलब जल्दी से प्रिंट करना, कंट्रोल पी से। प्रिंट प्रीव्यू यहाँ पर आप देख सकते हैं, अंडू कंट्रोल जेड, रीडू कंट्रोल वाई। यहाँ पर आपको ये समझना है, अगर आप चाहते हैं कि इसको अनचेक करें, क्लिक कर दीजिए, देखिए यहाँ पर चला गया। तो यहाँ पर ऐड करना, आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। जब यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछ रहा है सो बिलो द रिबन, कह रहा है कि आप रिबन को नीचे अगर लाना चाहते हैं तो आप यहाँ से ये कस्टमाइज को आप ला सकते हैं। देखिए सो बिलो द रिबन, रिबन के नीचे आप इसको ला सकते हैं, जो यहाँ पर दिख रहा था कस्टमाइज क्विक एक्सेस टूल बार। ऊपर ले जाना तो फिर यहाँ पर सो अबव द रिबन, इस पे क्लिक करके आप ऊपर भी कर सकते हैं। चलिए नीचे यहाँ पर देख सकते हैं मिनिमाइज द रिबन। रिबन क्या होता है गाइस, सबसे पहले आप यहाँ समझ लीजिए, जो होम है, होम क्या टैब, होम टैब, यहाँ पर दो मेनू होते हैं, या तो टैब बोल सकते हैं। तो दो टैब है, होम एंड व्यू। तो यहाँ पर देखिए जो होम टैब है, इसके नीचे क्या होता है, ग्रुप होता है, क्लिकबोर्ड ग्रुप, फॉन्ट ग्रुप, पैराग्राफ ग्रुप, इंसर्ट ग्रुप और क्या एडिटिंग। कितने ग्रुप है वर्डपैड में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 5, तो 5 ग्रुप है यहाँ पर। अब यहाँ पर जो ये 5 ग्रुप को सबको मिलाकर हम क्या बोलते हैं, रिबन। इसी रिबन को आप हाइड करना चाहते हो तो आप यहाँ से भी हाइड कर सकते हैं। देखिए मिनिमाइज द रिबन, ये देखिए आपका हाइड हो गया। अगर आप जानना चाहते हैं इसकी शॉर्टकट की क्या होता है, तो इसकी शॉर्टकट की क्या होता है, तो सबसे पहले अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए विशाल सर कंप्यूटर यूट्यूब चैनल को, आपको ऐसे नॉलेज मिलता रहेगा। आपको जब भी मैं सिखाऊंगा पूरा फुल डिटेल्स के साथ सिखाऊंगा, और जो भी अगर आपको कोई दिक्कत होता तो आप कमेंट कर देंगे, मैं आपके लिए फिर से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको अगर आप हाइड करना चाहते हैं रिबन की, इसकी शॉर्टकट की क्या होता है, कंट्रोल F1। कंट्रोल F1 से आप हाइड भी कर सकते हैं, अनहाइड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सिंबल भी बना हाइड एंड शो का। लेकिन कंट्रोल F1 से क्या होता है, हाइड। अगर मैं पूछूं F1 से क्या होता है, तो नोटपैड वाले जितने लोग पढ़ चुके हैं उनको पता होगा F1 से क्या होता है। F1 से होता है क्या, यहाँ पर आप देख सकते हैं हेल्प होता है, सहायता आप ले सकते हैं, जैसे नोटपैड में आप लोग को बताया गया था। तो F1 कंट्रोल F1 याद होना चाहिए। यहाँ पर देखिए पूरा हमने बता दिया, 5 यहाँ पर कंप्लीट हो गया, इधर भी आपका कंप्लीट हो गया। अब आगे चलते हैं। तो यहाँ पर ऊपर टाइटल बार पूरा हमने बता दिया। अब आते हैं यहाँ पर देखिए बात कर रहे थे, यहाँ पर होम टैब है, यहाँ पर क्या है, व्यू। इधर क्या है, तो स्क्रॉल बार यहाँ पर देखिए नहीं दिखा रहा है, अभी पेज कंप्लीट नहीं हुआ है। यहाँ पर ये स्टेटस बार है। यहाँ पर मिनिमम जूम साइज कितना होता है गाइस, तो मिनिमम 10 होता है, मैक्सिमम 500 होता है, डिफॉल्ट कितना होता है 100। अगर ये सब पूरा देखना है तो यहाँ पर आएंगे व्यू टैब में। सबसे पहले आप लोग को व्यू टैब हम कंप्लीट करते हैं। व्यू टैब किसे कहते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं व्यू मीन्स होता है दृश्य, जो दिखाता है कि जूम आपका कितना करना। तो यहाँ मैक्सिमम हम कितना कर सकते हैं, आई हैव टोल्ड यू कितना कर सकते हैं गाइस, आप यहाँ पर 500 मैक्सिमम जूम कर सकते हैं। और जूम आउट कितना कर सकते हैं, 10 कर सकते हैं। डिफॉल्ट कितना है, तो आप यहाँ पर 100 कर सकते हैं, लिख सकते हैं।
रूलर बार, यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, देखिए रूलर को हाइड कर सकते हैं, यहाँ पर शो कर सकते हैं। स्टेटस बार जो कि यहाँ पर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ से आप हाइड एंड शो कर सकते हैं। आते हैं यहाँ पर वर्ड रैप, यहाँ पर वर्ड रैप का मतलब नो रैप, आप एक ही लाइन में लिखते चले जाएंगे, नो रैप। अब यहाँ पर रैप टू विंडो, आप यहाँ पर जितना बड़ा ये दिख रहा है विंडो, इसी में आप लिख सकते हैं। लेकिन रैप टू रूलर, जितना आप लिखेंगे रूलर के सामने आप यहाँ से लिख सकते हैं, रूलर के साथ पेज रहेगा। लेकिन यहाँ पर मेजरमेंट यूनिट, आप इंच अगर लेना चाहते हैं, इंच में लिखना है कुछ, यहाँ पर देखिए 1 इंच छोड़ के 2 इंच, तो यहाँ से आप ड्रैग करेंगे, ये देखिए यहाँ से आप मेजर करके सेट कर लेंगे, 1 इंच छोड़ के लिखना, 2 इंच छोड़ के लिखना, तो यहाँ पर आप जैसे लिखना चाहेंगे आप यहाँ पर लिख लेंगे। ये देखिए कंप्यूटर, यहाँ पर आप देखिए विशाल सर, ठीक है, कुछ भी लिखेंगे हम चाहते हैं यहाँ से लिखें, ये देखिए यहाँ से, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं, तो इंटर, ये देखिए हम यहाँ से लिखना चाहते हैं, देखिए जहाँ से आप लिखना चाहते हैं वहाँ से आप लिख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर कर्सर आपका आ गया, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं। तो क्या चला रहे हैं, वर्ड पैड यहाँ पर, ठीक है। अगर आप पीछे से ले यहाँ से शुरू से लिखना चाहते हैं तो यहाँ से आप लिख सकते हैं, ये देखिए कर्सर आ गया, तो यहाँ से ठीक है, ये देखिए, ठीक, तो आप यहाँ से ऐसे करके लिख सकते हैं, ओके। तो वर्ड पैड यहाँ पर, तो व्यू सीख रहे हैं तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं व्यू, ये देखिए। फिर इसके अलावा आप यहाँ से ड्रैग करके आप यहाँ से लिख सकते हैं, ठीक है। जहाँ से आपको लिखना है वहाँ से आप इसको ड्रैग करेंगे तो आप वहाँ से लिख सकते हैं, ऑलराइट। तो चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख लिए मेजरमेंट, यहाँ पॉइंट में करना पॉइंट में कर लीजिए, इंच में करना इंच में कर लीजिए, सेंटीमीटर में करना सेंटीमीटर में कर लीजिए, जो भी आपको यहाँ से सेटिंग करना आप यहाँ से कर सकते हैं। व्यू मीन्स दृश्य, देख सकते हैं। तो आई होप आप ये समझ गए होंगे यहाँ पर क्या करना था, कुछ ज़्यादा खास नहीं था। अब चलते हैं मेन पॉइंट में। यहाँ पर दिखा रहा होम टैब। होम टैब मतलब होम मीन्स क्या होता है, घर। तो यहाँ पर यही आपका मेन है कि यहाँ पर आपको सीखना है होम टैब में क्या क्या होता है। तो सबसे पहले कंट्रोल लेने से क्या होता है गाइस, न्यू पेज। हम यहाँ पर नया पेज लेते हैं, न्यू पेज। कह रहे हैं जो आप लिखे सेव करना है, नहीं सेव नहीं करना। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले यहाँ क्लिक बोर्ड है। क्लिक बोर्ड में क्या होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लिक बोर्ड में कट कॉपी पेस्ट, जो कि आप नोटपैड में सीखे हैं। लेकिन फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ, हमने जैसे यहाँ पर लिखा वर्ड पैड, ये देखिए आपके सामने वर्ड पैड लिखा हूँ। तो वर्ड पैड लिखने के बाद यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा कैपिटल कर देता हूँ। अगर आपको भी करना है तो बता दे रहा हूँ। कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट होता है, शिफ्ट F3 करेंगे तो शिफ्ट F3 से क्या होता है, चेंज केस। आप यहाँ से अपर कर सकते हैं, लोअर कर सकते हैं, यहाँ से आप जैसे आप चाहें वैसे कर सकते हैं। लेकिन इसको बढ़ाना चाहते हैं, कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन के साथ आप एक फॉन्ट साइज बड़ा कर सकते हैं। अदरवाइज आप यहाँ से भी कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए फॉन्ट साइज है। अभी आगे चलते हैं, बता दें। तो यहाँ पर अभी क्या सीखना, तो यहाँ क्लिक बोर्ड पहला नंबर 1 है कॉपी। तो कंट्रोल देखिए यहाँ पर हमने लिख दिया, कंट्रोल ए से होता है ऑल सेलेक्ट, जो कि यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ पर कंट्रोल ए से होता है ऑल सेलेक्ट। अगर आपको ऑल सेलेक्ट नहीं करना तो यहाँ पर थ्री टाइम आप क्लिक कर देंगे, या तो आप माउस के लेफ्ट बटन को ड्रैग कर लेंगे, तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। कंट्रोल ए से क्या होता है, ऑल सेलेक्ट, और कंट्रोल सी से होता है कॉपी। इसके अलावा आपको क्या करना, पेस्ट। कंट्रोल वी से होता है पेस्ट। तो कंट्रोल सी से कॉपी, कंट्रोल वी से यहाँ से पेस्ट कर लेंगे, या तो यहाँ पर आप प्रेस कर देंगे। देखिए जहाँ पर आपको चाहिए कंट्रोल वी, देखिए आप एक बार लिखें तो यहाँ पर पेस्ट होता चला जाएगा। देखिए तो कंट्रोल सी से होता है कॉपी, कंट्रोल वी से होता है पेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर आप कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दिया पेस्ट स्पेशल, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए स्पेशल हो रहा है। किस में आपको चाहिए, किस फॉर्मेट में, तो हमको चाहिए वर्ड पैड डॉक्यूमेंट में, तो यहाँ ओके कर देंगे। स्पेशल मतलब ये बॉक्स आ जाएगा, और ये देखिए स्पेशल नहीं पेस्ट है, ये देखिए पेस्ट स्पेशल है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। अब यहाँ पर ऑप्शन दिया, फिर हम कंट्रोल एन करके न्यू पेज ले लेते हैं। कट मीन्स क्या होता है, जैसे हमने यहाँ पर लिख दिया डॉक्यूमेंट, ये देखें, तो इसमें हम क्या लिख सकते हैं, डॉक्यूमेंट। हमने यहाँ पर लिखा डॉक्यूमेंट, इसको कंट्रोल ए कर देते हैं, यहाँ पर सेलेक्ट, इसके बाद शिफ्ट F3 कर देते हैं। इसके बाद आपको हमने बताया था कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन, यहाँ से हम साइज को बड़ा कर लेते हैं।
तो कंट्रोल ए से होता है ऑल सेलेक्ट, लेकिन कंट्रोल एक्स से क्या होता है, कट होता है। अभी आपने सीखा कंट्रोल सी से होता है कॉपी, कंट्रोल वी से होता है पेस्ट, लेकिन कंट्रोल एक्स से होता है कट। अब आपको जहां पर चाहिए इंटर करिए, टैब करिए या तो स्पेस करिए, जहां आपको चाहिए वहां पर आप पेस्ट कर सकते हैं। इसका मतलब होता है एक जगह से कट करके दूसरी जगह पेस्ट करना। आपको क्लिपबोर्ड हमने बता दिया है, कंट्रोल सी से क्या होता है, कंट्रोल वी से क्या होता है और कंट्रोल एक्स से क्या होता है। यहाँ पर देखिए पेस्ट स्पेशल, इसकी शॉर्टकट की क्या है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा भी है, यहाँ पर कंट्रोल अल्ट वी, यहाँ सब कर लेंगे, अदरवाइज नहीं होगा तो कंट्रोल शिफ्ट वी करके देख लेंगे। ओके, तो अगला ऑप्शन यहाँ पर आप देखेंगे फॉन्ट। फॉन्ट किसे कहते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमने लिखा है डॉक्यूमेंट, इसको हम क्या करना चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं फॉन्ट यहाँ से चेंज कर लें, फॉन्ट फैमिली में क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए फॉन्ट फैमिली है, यहाँ से हम हिंदी टू इंग्लिश कर सकते हैं, तो हिंदी भी लिख सकते हैं और इसके लिए एक अलग वीडियो बना देंगे, हिंदी कैसे लिखते हैं आ से लेकर ज्ञा तक कैसे हम लिखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर हिंदी करना है कृतिदेव आप यूज़ करते हैं, मंगला फॉन्ट यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पर अलग अलग फॉन्ट होते हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एरियल ब्लैक है यहाँ पर, तो हम इसको यूज़ कर रहे हैं फॉन्ट को। अब यहाँ पर साइज़ कौन सा, तो 8 आप कर सकते हैं, 27 कर सकते हैं, लेकिन क्या इसके अलावा हम साइज़ को बढ़ा सकते हैं, यस। अगर यहाँ पर आप लिखेंगे 100 हो जाएगा, कितना कर सकते हैं 1638 मैक्सिमम आप कर सकते हैं, मिनिमम आप 1 कर सकते हैं। यहाँ से इसका नाम क्या है, श्रिंक फॉन्ट, इसका नाम क्या है, ग्रो फॉन्ट। इसकी शॉर्टकट की क्या है गाइस, कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन, ये देखिए अब कंट्रोल शिफ्ट क्या है, लेस देन, यहाँ सब कर सकते हैं, लेकिन इसके अलावा आप यहाँ से कर सकते हैं, देखिए आपके सामने दिया गया है, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन, यहाँ सब करके बढ़ा सकते हैं। ये देखिए यहाँ से भी आप बढ़ा सकते हैं और यहाँ से भी। इसका नाम है क्या, ग्रो फॉन्ट, इसका नाम क्या है, श्रिंक फॉन्ट, जो कि आपके सामने यहाँ पर है। तो आपने देखा यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, हिंदी टू इंग्लिश, यहाँ से हम साइज बढ़ा सकते हैं, मिनिमम 1 मैक्सिमम 1638, यहाँ से हम कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन, कंट्रोल शिफ्ट लेस देन। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले से ही है बोल्ड, बोल्ड करने की शॉर्टकट की क्या, कंट्रोल बी करेंगे तो ये बोल्ड होता है, लेकिन हमने पहले से फॉन्ट ले लिया एरियल ब्लैक। तो यहाँ से हम कुछ फॉन्ट को चेंज करते हैं, ये देखिए चेंज किया, तो कंट्रोल बी से क्या होता है गाइस, बोल्ड, आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत यहाँ पर दिख रहा है। अब कंट्रोल आई से क्या होता है, इटैलिक, और कंट्रोल यू से क्या होता है, अंडरलाइन। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इटैलिक में तिरछा करना, बोल्ड में गहरा करना, और कंट्रोल यू से अंडरलाइन, मतलब यहाँ पर नीचे आप रेखा खींच सकते हैं। ओके, अगर इसमें हमने डॉक्यूमेंट गलत लिखा है, देखिए हम टी को रिमूव कर दिए, हटा दिए, अब यहाँ पर गलत है, इसको दिखाना है ये गलत है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, स्ट्राइक थ्रो, वर्ड को बीचों बीच काट सकते हैं स्ट्राइक थ्रो के माध्यम से, ठीक है। तो यहाँ पर हम कंट्रोल एन के माध्यम से हम न्यू पेज लेके आगे बताते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबस्क्रिप्ट एंड सुपरस्क्रिप्ट। चलिए सबसे पहले सीखते हैं सबस्क्रिप्ट किसे कहते हैं। कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन से थोड़ा सा हम बढ़ा देते हैं। ये होता है कर्सर, ये होता है इंसर्शन, जो घुमा रहे हैं इसको बोलते हैं इंसर्शन, ये होता है कर्सर। जहाँ पर कर्सर रहेगा वहाँ से लिखेंगे इंसर्शन के माध्यम से, जहाँ से आप लिखना चाहते हैं वहाँ से आप लिख सकते हैं। और ये क्या होता है, पॉइंटर, देखिए ये पॉइंटर, 3 चीज़ याद रखना, कर्सर, इंसर्शन और पॉइंटर। तो कर्सर के पास हम लिखते हैं, यहाँ पर क्या लिखते हैं, यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड, यहाँ पर हमने देखिए लिख दिया, साइज ज़्यादा बड़ा, कंट्रोल ए कंट्रोल शिफ्ट लेस देन हम कर देंगे यहाँ पर, देखिए आपके सामने। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कभी भी ये जो 2 है, 2 हमेशा क्या होता है, नीचे रहता है। इसको नीचे करने के लिए हम क्या करते हैं, तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे, इसका नाम क्या है, सबस्क्रिप्ट, ये 2 को नीचे करने के लिए होता है, ठीक है। तो यहाँ से हम कर सकते हैं। आपने देखा होगा a² + b², या तो आप देखे होंगे 10th, यहाँ पर इंटर करके आप लोग को बता देते हैं, इसको हम अनचेक कर सकते हैं। यहाँ पर हम लिखते हैं 10 TH। अब TH हमेशा कहाँ रहता है, तो ऊपर रहता है, इसको सेलेक्ट करेंगे, अब यहाँ पर क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं टेक्स्ट को ऊपर करने के लिए और टेक्स्ट को नीचे करने के लिए सबस्क्रिप्ट का यूज़ किया जाता है नीचे करने के लिए, सुपरस्क्रिप्ट का यूज़ किया जाता है ऊपर करने के लिए, सुपर मतलब ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर लिब्रे ऑफिस में इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल शिफ्ट P और कंट्रोल शिफ्ट B। तो यहाँ पर इसकी शॉर्टकट की नहीं दिया है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबस्क्रिप्ट सुपरस्क्रिप्ट, ठीक है। अब आगे देखिए अगला ऑप्शन क्या है। अगला ऑप्शन यहाँ पर है कि अगर आप इसको कलर भी करना चाहते हो, तो यहाँ पर देखिए इसका नाम क्या है,
टेक्स्ट कलर, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी आपको कलर अच्छा दिख रहा है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करके कलर कर सकते हैं। देखिए कलर, लेकिन नोटपैड में क्या कर सकते थे नहीं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं पीछे का, ये टेक्स्ट कलर है, अगर आप चाहते हैं कि पीछे का कलर हो तो यहाँ से पीछे का भी कलर कर सकते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे हाईलाइट कलर। देखिए टेक्स्ट हाईलाइट कलर, तो यहाँ से हम पीछे से यहाँ से कलर कर सकते हैं। देखिए पीछे कलर हो गया, ठीक है। तो आई होप आप समझ रहे होंगे। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आपको अच्छा लगता है, और आप लोग कमेंट भी करते रहिएगा कैसा वीडियो है, आवाज़ ठीक ठाक है और कुछ भी जो भी आपको नीड है। अब आगे चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पैराग्राफ। तो पैराग्राफ क्या होता है, तो यहाँ पर आप देखेंगे पैराग्राफ में हम क्या करते हैं, जो भी हम लिखे रहेंगे। जैसे आपसे यहाँ पर एक सवाल लिखता हूँ, ठीक है, सभी को पता होगा। तो यहाँ पर सवाल क्या है, तो जैसे आप हम बार बार सुने होंगे, विशाल सर पूछते हैं CPU का फुल फॉर्म क्या होता है गाइस। ये देखिए CPU फुल फॉर्म। तो CPU का फुल फॉर्म क्या होता है सभी लोग जानते हैं। तो यहाँ पर हमने ये लिख दिया, कंट्रोल ए से सेलेक्ट किया, शिफ्ट F3 कर देंगे तो प्रॉपर हो जाएगा। कैपिटल करना कैपिटल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर CPU फुल फॉर्म, यहाँ पर CPU फुल फॉर्म क्या होता है, तो हम यहाँ पर ट्यूशन लिखें। लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा आगे करना चाहते हैं तो कैसे आगे होगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका नाम है इंक्रीज इंडेंट। आप थोड़ा सा इसको आगे कर सकते हैं, 5 इंच 2 इंच या सेंटीमीटर जो भी। इसका नाम क्या है, इंक्रीज इंडेंट। इसका नाम क्या है, डिक्रीज इंडेंट। इसको हम पीछे कर सकते हैं, ठीक। टैब आप देख रहे हैं, टैब के माध्यम से भी कर सकते हैं, ओके। कंट्रोल Z यहाँ पर टैब दिया है, ठीक है। तो इंक्रीज एंड डिक्रीज इसका मतलब होता है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका नाम क्या है, स्टार्ट अ लिस्ट। यहाँ पर आप लिस्ट को स्टार्ट कर सकते हैं, इसका नाम है बुलेट, ठीक है। और यहाँ पर न्यूमेरिकल यहाँ पर लिखा है, नंबरिंग, न्यूमेरिकल नंबरिंग। यहाँ पर ए क्या है आप देख सकते हैं, अल्फ़ाबेटिकल लोअर, अल्फ़ाबेटिकल अपर, यहाँ पर रोमन है, यहाँ पर रोमन अपर है। तो जो भी आपको नीड है, यहाँ पर जो भी आप लगाना चाहते हैं यहाँ से आप लिख सकते हैं। ये देखिए, तो बुलेट अगर लेना है तो यहाँ से बुलेट लगा दीजिए, सिंबल लिस्ट। यहाँ पर न्यूमेरिकल लगाना, न्यूमेरिकल लगा सकते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं। CPU का फुल फॉर्म क्या होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगर मैं पूछूं GPU का फुल फॉर्म क्या होता है, GPU कैप्स लॉक लगा देते हैं, कैप्स लॉक से क्या होता है, कैपिटल लिखा था। GPU का फुल फॉर्म क्या होता है, GPU फुल फॉर्म, ठीक है, फुल यहाँ पर फॉर्म देखिए। तो GPU का फुल फॉर्म क्या होता है गाइस, यहाँ पर अगर हम इसको बड़ा करना चाहते हैं तो हमने आपको बता दिया, कंट्रोल शिफ्ट यहाँ से बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर GPU का फुल फॉर्म क्या होता है, अगर आप लोग को आता है तो आप लोग कमेंट भी करते रहेंगे। तो ये हमने क्यों लिखा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने लिस्ट यहाँ पर नन अगर करना तो नो कर देंगे, ये चला जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखना चाहते हैं अपने, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं CPU का फुल फॉर्म, GPU का फुल फॉर्म। लेकिन इन दोनों के बीच में जो स्पेसिंग दिख रहा है, ज़्यादा करना या कम करना, तो आप यहाँ से सेलेक्ट करके कर सकते हैं। देखिए 2 करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से कितनी स्पेसिंग है। और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो 1 है, यहाँ पर कम कर सकते हैं स्पेसिंग। तो इसका नाम क्या है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइन स्पेसिंग। और ये क्या है, तो यहाँ पर अगर इसको सेंटर में करना है या आप सेंटर में लिखना चाहते हैं, जैसे हम यहाँ पर इंटर कर दिए, तो यहाँ पर होम का मतलब होता है लाइन, पैराग्राफ के लाइन के आगे जाना, एंड का मतलब होता है पैराग्राफ के पीछे आना। तो होम एंड एंड, लाइन के आगे आने के लिए हम क्या करेंगे होम, और लाइन के पीछे आने के लिए हम क्या करते हैं यहाँ पर एंड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इंटर कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर लिखेंगे हम क्या लिखें, फुल फॉर्म। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कंप्यूटर, ये देखिए कंप्यूटर फुल फॉर्म हम लिख रहे हैं, कंप्यूटर फुल फॉर्म। अगर आपको कंप्यूटर का पूरा फुल फॉर्म जानना फंडामेंटल का, तो आप जाकर देख सकते हैं, 1 घंटे का फुल फॉर्म मिलेगा आपको। और इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से भी ओपन कर सकते हैं अगर आपको फुल फॉर्म का वीडियो देखना है तो। तो यहाँ पर देख सकते हैं कंप्यूटर फुल फॉर्म, हमने यहाँ पर हेडिंग डाल दिया। इसको हम सेंटर में करना चाहते हैं तो कंट्रोल, इसकी शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल E करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंट्रोल E से क्या होता है, सेंटर होता है, सेंटर कर सकते हैं। कंट्रोल B से बोल्ड होता है, आपको बता चुका हूँ। और यहाँ से ये क्या है, कंट्रोल L से क्या होता है, लेफ्ट,
कंट्रोल ई से होता है सेंटर, कंट्रोल आर से क्या होता है राइट साइड, और कंट्रोल जे से क्या होता है जस्टिफाई दम आप बराबर यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ से आप सेटिंग कर सकते हैं कितना दूर किधर चाहिए, लेफ्ट किधर चाहिए कितना चाहिए, राइट कितना चाहिए सेंटीमीटर, आप यहाँ पर लिख के कर सकते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ देखिए लेफ्ट है तो हम यहाँ पर कितना सेंटीमीटर चाहते हैं 2 सेंटीमीटर, तो यहाँ 2 सेंटीमीटर यहाँ देखिए आ गया। ठीक, तो यहाँ पर आपको जितना सेंटीमीटर आगे पीछे चाहिए यहाँ पर आप लिख देंगे, यहाँ पर आ जाएगा। और जस्टिफाई में से इक्वल करना तो इक्वल कर देंगे, तो हम यहाँ पर खैर 0 कर देते हैं। ये देखिए तो पैराग्राफ आपका खत्म हो चुका है। आगे चलते हैं इंसर्ट। तो इंसर्ट मीन्स क्या होता है, यहाँ पर आप कुछ ऐड करना चाहते हैं यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ऐड क्या करना है तो यहाँ पर चलिए ऐड करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर फुल फॉर्म में बता दें, सीपीयू जीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है। तो सीपीयू फुल फॉर्म सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जीपीयू का ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें सीपीयू का जैसे पिक्चर ऐड करना तो यहाँ पर हम ऐड कर सकते हैं, कंप्यूटर पिक्चर ऐड करना तो यहाँ से हम ऐड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पिक्चर दिया है, ठीक है, पिक्चर यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं, यहाँ से रिसाइज कम और ज़्यादा कर सकते हैं। तो पहले सबसे पहले पिक्चर ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए पिक्चर नहीं है तो यहाँ पर हम कोई भी पिक्चर ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आ गया पिक्चर का, तो यहाँ पर सीपीयू का हो कंप्यूटर का हो तो यहाँ सब कर सकते हैं। अगर इसको राइट करना तो यहाँ पर देखिए राइट, सेंटर में करना सेंटर, आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया मूव करने के लिए तो आप यहाँ से नहीं कर सकते, तो यहाँ से आप राइट लेफ्ट यहाँ सब कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए कह रहा है चेंज पिक्चर, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जो भी आपको पिक्चर दूसरा लेना तो आप यहाँ से ओपन करके चेंज कर सकते हैं। रिसाइज करना तो आप यहाँ से पिक्चर को रिसाइज आप कर सकते हैं। देखिए रिसाइज मतलब जितना आपको छोटा बड़ा चाहिए तो यहाँ से आप कर सकते हैं। ठीक, ओके। अगला ऑप्शन पेंट से आप कुछ बना के आप यहाँ पर लेके चले आएंगे। पेंट ड्राइंग, यहाँ से आप कुछ भी ओपन कर लेंगे। देखिए यहाँ पर आए, हम यहाँ से हम बना लिए, ये देखिए दिल ऑप्शन दिया है, यहाँ से हम ऐसे ड्रैग कर लेंगे, फिल कर देंगे कलर, यहाँ पर ये देखिए कलर हो गया। अब यहाँ से हम यहाँ पर क्या करेंगे मिनिमाइज कर देंगे। ये देखिए वर्डपैड में यहाँ पर आ गया, इसको हम छोटा कर लेंगे यहाँ से, और यहाँ से देख सकते हैं आपके सामने आ गया। तो हमको पेंट ओपन नहीं करना पड़ा। अगला वीडियो आप लोग को बताएंगे पेंट में कैसे आप कमल बनाएंगे, कैसे आप फ्लैग बनाएंगे, पूरा फुल वीडियो आपको उसका भी दे देंगे पेंट का। यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, तो कुछ भी बना के आप यहाँ पर लेके चले आएंगे। ओके, तो पेंट से बनाइए आप, यहाँ से कुछ भी यहाँ से लेके चले आएंगे। ओके, तो अगला ऑप्शन है यहाँ पर देख सकते हैं डेट एंड टाइम को इंसर्ट। कंट्रोल एन करके हम सबसे पहले न्यू पेज लेते हैं। अगर आपको चाहिए कि लिखा हुआ डाटा आपको मिल जाए तो यहाँ पर आप क्या प्रेस करेंगे, विंडो प्रेस करिएगा। ये देखिए विन वर्ड आप लिख सकते हैं या तो MS ऑफिस वर्ड। तो विन वर्ड यहाँ पर जब इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप एक फार्मूला लिखेंगे इक्वल रैन, यहाँ पर लिखेंगे तो आपके सामने पैराग्राफ लिखा हुआ मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर अभी ओपन हो रहा है, तो ओपन हो जाने के बाद यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, इक्वल करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे रैन। इसको लिखने पर आपके सामने पैराग्राफ मिल जाएगा, आपको लिखना नहीं पड़ेगा। ये देखिए इंटर कर देंगे। कंट्रोल A से क्या होता है, यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। कंट्रोल C से होता है कॉपी, यहाँ पर इसको मिनिमाइज, यहाँ पर हम कर देंगे पेस्ट। देखिए लिखना नहीं पड़ा। अब यहाँ पर हम क्या बता रहे थे, डेट एंड टाइम। तो डेट एंड टाइम करने के लिए हमें क्या करना होता है, यहाँ पर अगर नोटपैड में क्या शॉर्टकट किया था F5 से नोटपैड में आप डेट को इंसर्ट करते हैं, डेट एंड टाइम को। और डेस्कटॉप पे F5 से क्या होता है, रिफ्रेश होता है। अगर टैली में पूछेंगे तो क्या होता है, पेमेंट होता है। पावर पॉइंट में क्या होता है, आप स्लाइड स्टार्ट करते हैं। तो सब एप्लीकेशन में अलग अलग होता है प्रोग्राम में। यहाँ पर क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पूछ रहा है कौन सा फॉर्मेट आपको चाहिए। अगर आपको ये वाला चाहिए तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, वेडनेसडे यहाँ 28 जून 2023 यहाँ पर इंसर्ट करेंगे। देखिए आपके सामने आ गया। इसको सेंटर करना तो आप क्या करेंगे, कंट्रोल E से क्या कर देंगे सेंटर, इसको सेलेक्ट करिए, कंट्रोल E कर दीजिए, देखिए सेंटर में आ जाएगा। कंट्रोल R राइट, कंट्रोल L लेफ्ट, कंट्रोल J जस्टिफाई। ठीक है, यहाँ सब कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इंसर्ट ऑब्जेक्ट, यहाँ से आप MS ऑफिस को ओपन कर सकते हैं, जो हमने विनवर्ड को ओपन किया था। तो यहाँ पर देखिए एक्सेल भी है, एक्सेल आप ओपन कर सकते हैं, यहाँ से एक्सेल ओपन कर सकते हैं। देखिए एक्सेल हम ओपन कर ले रहे हैं यहाँ से,
एक्सेल से ओपन करके यहाँ पर जैसे कुछ आप लाना चाहते हैं, देखिए आ गया। अब यहाँ पर हम लिखना चाहते हैं, देखिए सीरियल नंबर, तो एक्सेल में हम यहाँ पर लिख लें सीरियल नंबर। यहाँ पर नेम, यहाँ पर आप लिख सकते हैं, देखिए सीरियल नंबर 1। इसमें अच्छा होता है 2, आप यहाँ से लिख के इसे ड्रैग कर सकते हैं, आपको लिखना ज़्यादा नहीं पड़ेगा। देखिए यहाँ पर नाम लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पर विशाल सर, और यहाँ पर आप और लिख सकते हैं मुकेश सर, ठीक है, मुकेश सर और जय सर, ऐसे आप लिख सकते हैं जो भी आपको लिखना है। यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो एक कॉलम आपका बड़ा हो जाएगा। यहाँ पर ये देखिए फिट कॉलम, तो इसको क्लोज कर देंगे तो आपके सामने वर्डपैड में यहाँ पर दिख जाएगा। ये देखिए आपको लिखा हुआ आ गया, ठीक है। इसको हम यहाँ से बड़ा करना बड़ा कर सकते हैं, ये देखिए, ठीक। तो यहाँ पर ऐसे लिखा हुआ आ गया। अब इसके अलावा आपको क्या करना, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंसर्ट, यहाँ से ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए फाइंड, फाइंड मीन्स क्या होता है, खोजना, जो कि आपको नोटपैड में बताया गया था। अगर इसमें हम खोजना चाहते हैं डॉक्यूमेंट कहाँ पर है, कहाँ लिखा हुआ है, तो क्या करेंगे, कंट्रोल F से होता है फाइंड। यहाँ पर हम लिखेंगे डॉक्यूमेंट, ये देखिए डॉक्यूमेंट, ठीक है, हमने लिखा डॉक्यूमेंट। अब हम खोजना चाहते हैं तो यहाँ पर फाइंड करेंगे, देखिए फाइंड, जहाँ जहाँ डॉक्यूमेंट रहेगा यहाँ पर आ जाएगा। इसके अलावा रिप्लेस, रिप्लेस का मतलब होता है नाम को बदलना, जैसे डॉक्यूमेंट जहाँ जहाँ पर वहाँ पर हम क्या करना चाहते हैं, विशाल से डॉक्यूमेंट। अब यहाँ पर हम लिखेंगे विशाल से, ये देखिए विशाल सर, तो हम यहाँ पर रिप्लेस ऑल कर देंगे, सब जगह हो जाएगा। आप देख सकते हैं विशाल सर, ठीक है, यहाँ पर विशाल सर ओके कर देंगे। रिप्लेस का मतलब नाम को बदलना। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर व्यू अब आपको बता दिया, होम टैब बता दिया, व्यू टैब बता दिया, और यहाँ पर टाइटल बार पे क्या क्या ऑप्शन था, स्क्रॉल बार आप देख सकते हैं यहाँ पर आ गया, और यहाँ पर स्टेटस बार है। अब आते हैं यहाँ पर देख सकते हैं फाइल। तो फाइल क्या होता है गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं नोटपैड में हमने बताया था फाइल। रिसेंट मतलब देखिए आप जो हाल ही में अभी सेव हुआ है यहाँ पर दिखाता है। यहाँ पर वर्डपैड की फाइल क्या, आप यहाँ से न्यू मतलब पेज ले सकते हैं, यहाँ से भी ओपन मतलब जो आप सेव किए रहेंगे ओपन कर सकते हैं। सेव करना, सेव एज का मतलब किस फॉर्मेट में आप सेव कर रहे हैं। तो यहाँ पर प्रिंट कर सकते हैं, जल्दी से प्रिंट करना है, क्विक प्रिंट कर सकते हैं। प्रिंट प्रीव्यू देखना तो आप यहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं कैसे प्रिंट होगा। ओके, पेज सेटअप करना, पेज सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पर 1 पेज 2 पेज करना तो यहाँ पर देखिए आपके सामने है। यहाँ पर हम क्लोज करते हैं, और यहाँ पर पेज सेटअप यहाँ से भी कर सकते हैं। इंटरनेट के माध्यम से भेजना तो यहाँ से भेज सकते हैं। ईमेल, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक मेल। अबाउट यहाँ पर देख लेंगे, अबाउट वर्डपैड में आप कौन से चला रहे हैं। तो यहाँ पर विंडो 10 में मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर वर्जन चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर लास्ट में क्या दिया है, एग्जिट। तो आप देख सकते हैं हमने पूरा आपको वर्डपैड एक ही वीडियो में पूरा आपको प्रोवाइड किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा का पूरा हमने वीडियो बता दिया। फिर से रिवीजन देख लीजिए। यहाँ पर टाइटल बार है, ये कितने टैब होते हैं, और 2। यहाँ पर होम एंड व्यू, ये वर्डपैड की फाइल है। ये क्विक एक्सेस टूल बार है। यहाँ पर ये आपका क्या है, रिबन है, जिसके शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल F1 से होता है हेल्प। ये क्या है आपका रूलर बार, ये आपका पेज है। पेज में यहाँ पर देखिए कर्सर, जहाँ ब्लिंकिंग करता है उसे कर्सर बोलते हैं। ये इंसर्शन है, ये पॉइंटर है, ये स्क्रॉल बार है, और यहाँ पर स्टेटस बार है, जहाँ पर मिनिमम साइज होती है 10, मैक्सिमम साइज होता है 500। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका शॉर्टकट की बता दिया हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। आप लोग कमेंट करते रहिएगा आप लोग को कैसा वीडियो चाहिए। तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो ऐसे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और कमेंट करते रहिए। थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो गाइस।